नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। अज तुसें एक नवी जगह दसने की झील है। इतना बड़ी मुर्गाबी है, मछली है, हर किस्म का शिकार है। और आजकल माइग्रेट करके आई हैं रशियन मुर्गाबी, बहुत ज़बरदस्त। ओ दूर मुर्गाबी सवेरे सवेरे टाइम है जी, बड़े दूर दूर मुर्गाबी है। अल्लाह हाफिज़ जी, फिर हाजिर हो इंशाल्लाह।